बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश रहो, आबाद रहो, जहाँ भी रहो, हैप्पी रहो एंड हेल्दी रहो। वेलकम करते हैं आपको देसी फैमिली देसी किचन में। जनाब, जो रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो है वेजिटेबल कबाब। बहुत मज़े के बनने वाले, बच्चों के लिए, लंच टाइम में, टी टाइम के लिए, गेस्ट के लिए सबसे बेस्ट और आसान और मज़ेदार इंशाल्लाह ताला घर में बताना सिखाएंगे, साथ साथ करेंगे, साथ साथ बताएंगे इंशाल्लाह ताला। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। चले जी, स्टार्ट करते हैं। ये मैंने ऊपर रख दी है, 2 टेबल स्पून डाल दूँगी ऑयल। ठीक हो गया, ये देखिए, क्योंकि ये वेजिटेबल है। वेजिटेबल को जब थोड़ा सा आप इसका जो पानी इसके अंदर होता है वो खुशक कर लें तो यकीन करें, फिर फ्रीज़ भी करें तो ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। ठीक हो गया। हम इंशाल्लाह ताला इसको फ्रीज़ करेंगे, किस तरीके से करें वो भी साथ साथ इंशाल्लाह बताएंगे। 1 चम्मच चला गया ज़ीरा। ठीक हो गया। बड़ा मज़े का इससे क्रश आता है। अभी इसके अंदर क्या जाएगा जनाब, इसके अंदर सबसे पहले मैं क्या करूँगी, मेरे पास तकरीबन 2 बड़े टेबल स्पून लहसुन अदरक है, क्रश किया हुआ, पेस्ट नहीं है, क्रश किया हुआ है। ठीक है, इसका मैं कच्चापन ख़त्म करती हूँ। सबसे पहले कच्चापन करके मैं इंशाल्लाह इसको 1 से 2 मिनट भून लेती हूँ, फिर इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं। अच्छा जी, लहसुन अदरक और ज़ीरा अच्छी तरह भून चुका, बड़ी प्यारी खुशबू आ रही है। कलर नहीं कोई देना, सिर्फ इसका कच्चापन हमने खत्म करना है। 1 बाउल डाल दूंगी मैं छोटा छोटा प्याज ब्रिक काटा हुआ, ये चला गया। बिस्मिल्लाह। प्याज को भी हम थोड़ा सा इसका कच्चापन ख़त्म करेंगे। जो इसके अंदर पानी है ना, कोई कलर नहीं देना, सिर्फ इसका पानी खुशक करना है। इंशाल्लाह वे भी करती, फिर आपसे मिलते हैं। अच्छा जी, ये मेरे पास 5 से 6 मिर्चें, सब्ज़ मिर्च ब्रिक ब्रिक काटी हैं, और तकरीबन 200 ग्राम मेरे पास गाजर है जिनको मैंने चॉप कर लिया, ये चली जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको भी करेंगे, गाजर को थोड़ा सा पकाएंगे 4 से 5 मिनट ताकि ये अच्छी तरह गल जाए। आपको पता है ये सख्त वाली गाजर है, इसको अच्छी तरह करेंगे। ठीक हो गया। मैं इंशाल्लाह इसको करती, फिर आपसे मिलते हैं। अच्छा जी, देख लेते हैं। माशाल्लाह पानी काफ़ी ड्राई हो चुका है, 4 से 5 मिनट हो गए। माशाल्लाह देख लें, गाजरें हमारी डन हो चुकी हैं। अभी जनाब इसके अंदर क्या डालेंगे, मेरे पास ये बंद गोभी है और ये है चॉप की हुई शिमला मिर्च। ठीक हो गया। एक मेरे पास शिमला मिर्च थी और जनाब 1 कप मेरे पास बंद गोभी है। ठीक हो गया। ये चली गई हैं। इसको थोड़ा सा करते हैं मिक्स, ज़्यादा नहीं करेंगे। अब डालते हैं मसाले। 1 चम्मच अपने टेस्ट के मुताबिक डालें, आपने नमक डालना है। ठीक हो गया। 1 चम्मच मैं डालूँगी भर के चाट मसाला स्पाइसी बनाने के लिए, और 1 चम्मच डालूँगी मैं काली मिर्च। ठीक है, सुरख मिर्च कम डालूँगी, इसी से फ्लेवर लेके आएंगे, क्योंकि सब्ज़ी भी डाली है। यह है चली गई है दड़ा मिर्च, ये चली गई है मेरे पास। अभी मैं साथ ही इसके डाल दूँगी जनाब आलू। ठीक है, आलू मेरे पास 1 किलो है, मैंने इनको कद्दूकश ग्रेट कर दिया। मैं करती हूँ इसको मिक्स अच्छे तरीके से, फिर आगे क्या डालना वो भी इंशाल्लाह आपको दिखाती हूँ। अच्छा जी, हल्दी मैं भूल गई थी, आप हल्दी भी ज़रूर डालें। तकरीबन आधा चम्मच मैं हल्दी डालूँगी, इससे कलर बड़ा प्यारा आ जाता है। ठीक हो गया। ये चला गया। इसके अंदर और जनाब क्या डालेंगे, मेरे पास तकरीबन 2 अदद लीमू का रस है, ये चला गया। बहुत मज़े का फ्लेवर आता है। ये मेरे पास आधा कप ब्रेड क्रम्स है, इसकी फिलिंग के लिए बहुत ज़बरदस्त है। ठीक है, मैं करती हूँ इसको मिक्स, फिर इंशाल्लाह। अच्छा जी, अच्छी तरह मिर्च मसाला पूरा हो चुका है, पक चुका है। इसके अंदर जो पानी वगैरह होता है ना, वो अच्छी तरह खुश्क हो जाता है, जो मॉइस्चराइज़र वगैरह होता है। ठीक है, इसको खुश्क करने का जो है, पकाने का जो है कि अगर आप इसको फ्रीज़ करना चाहते हैं तो बिल्कुल इसके अंदर बर्फ़ नहीं जमेगी। इंशाल्लाह वो भी करना सिखाऊंगी। अब क्या करूँगी, इसको करूँगी ठंडा, और इसमें डालूँगी मैं धनिया डाल के मैं इंशाल्लाह इसके कबाब बना लूँगी। ठीक हो गया। फिर क्या करना है, फिर इंशाल्लाह आपको दिखाऊँगी। अच्छा जी, नेक्स्ट स्टेप की तरफ आ जाते हैं। धनिया वगैरह मैंने मिक्स कर लिया। मैं क्या करूँगी, हाथों को लगाऊंगी ऑयल और लूँगी वेजिटेबल का थोड़ा सा जो हमने मवाद बना के रखा है, इस तरीके से करेंगे। ये देखें माशाल्लाह से। ठीक हो गया। इस तरीके से आपने कोई भी शेप दे लें, आप कबाब वाला कोई त्रिकोण ले लें, वरना हाथ की मदद से बहुत अच्छे बन जाते हैं। ठीक है, और जल्दी भी बन जाते हैं। ठीक है, ये देखें माशाल्लाह से। इस तरह बना के आप रखते जाएं। मैं इंशाल्लाह ताला सारे इसी तरह बना लूँ, फिर आपसे मिलते हैं। अच्छा जी, कबाब मैंने सारे बना ले, ये देख ले माशाल्लाह। इसको करते हैं हम साइड पे। नेक्स्ट स्टेप की तरफ आ जाते हैं। नेक्स्ट स्टेप में क्या चाहिए, मेरे ने 3 टेबलस्पून मैदा ले लिया, ये देखें माशाल्लाह से। ठीक हो गया, ये ले लिया। आधा चम्मच डालूँगी मैं कलर के लिए हल्दी। ठीक हो गया।
आप हल्दी ही डालें, फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि कलर इसका बहुत अच्छा आता है, क्योंकि हल्दी में होता है एंटीबायोटिक। ठीक होगा, ये बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक हो गया। आधा चम्मच डालूँगी नमक अपने टेस्ट के मुताबिक, और डालूँगी तकरीबन आधा चम्मच इसमें काली मिर्च, सुरख मिर्च नहीं काली मिर्च डालूँगी तकरीबन आधा चम्मच। पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, इसका घोल बनाती हूँ, फिर इंशाल्लाह ताला आपसे मिलते हैं कि इसको किस तरह इसकी कोटिंग करनी है। ठीक हो गया। मैं इंशाल्लाह ताला इसको मिक्स करती फिर आप। अच्छा जी, मैंने अच्छा से बना ली है लिक्विड सी, आप देख लें माशाल्लाह से, ये देखें। ठीक है, इस तरह की आपकी इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। मैं क्या करूँगी, आपके सामने उठाऊँगी एक कबाब, वेजिटेबल कबाब इस तरीके से। ठीक है, इसको करेंगे इसमें डिप। ठीक हो गया। इस तरह ना आपने सिर्फ इसकी कोटिंग करनी है और कुछ भी नहीं करना। इस तरह इसको निचोड़ लिया अच्छी तरह से, ताकि अच्छी तरह से ये हो जाए। ये देखें माशाल्लाह से इस तरह कर लें। ठीक है, ये है मेरे पास जनाब ब्रेड क्रम्स, इसमें डालेंगे। और ये देखें माशाल्लाह एक हाथ से आपने इस तरह करके सारे कबाबों के इस तरीके से कर लेना। आप यकीन करें कि इतने मज़े के लगते हैं, जब बच्चों के लंच के लिए, टी टाइम के लिए, वैसे भी कोई गेस्ट वगैरह आ जाए तो आप चाय के साथ आराम से दे सकते हैं। ये वेजिटेबल कबाब बहुत मज़े के बनते हैं। ये देखें माशाल्लाह से। ठीक हो गया। इसी तरह मैं बना के ना ये सारे रखती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह वेजिटेबल कबाब सारे मैंने तैयार कर लिए हैं। अभी क्या करेंगे, इसकी करेंगे हम पैकिंग, फ्रीज़ करेंगे। फ्रीज़ किस तरह से करेंगे, मेरे पास ये बटर पेपर है, मैंने इसको इसमें बचा लेना है। ये देखें इस तरीके से आपने अच्छी तरह नीचे कर लेना है। ठीक हो गया। और किसी ऐसे चीज़ में रखना है जिसमें हवा वगैरह का बिल्कुल हो ना, गुज़र ना हो। ठीक है, ये देखें माशाल्लाह से ये बहुत आसान रहेंगे। 5 मिनट पहले निकालें और आराम से इसको फ्राई कर लें। ठीक हो गया। रोज़ रोज़ से, क्योंकि बच्चों के लिए लंच के लिए ना ये बहुत ज़रूरी हैं, और क्योंकि पहले बने हों तो बहुत अच्छा रह जाता है। अभी हम क्या करेंगे, मेरे बाउल में 4 ही आ रहे हैं, मैं क्या करूँगी इसके ऊपर ये पेपर इस तरीके से कर दूँगी। ठीक हो गया। अभी लगाएंगे हम दूसरी तय लगाएंगे। ठीक है, इस तरीके से ये देखें माशाल्लाह से। ठीक है, ये देखें इस तरह लगाएंगे। अभी पेपर और रखूँगी, फिर दूसरी तय लगाऊंगी, फिर इंशाल्लाह आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से। ठीक है, इसी तरह मैं दूसरा इंशाल्लाह करती हूँ। ये 2 तय लगा दी हैं, अभी मैं लगाऊंगी इसकी तीसरी तय। ये देखें इसी तरह बटर पेपर बिछाया और बीच में ये कर दिया करें ना इस तरह से, ताकि बिल्कुल इसके अंदर हवा ना जाए। ये देखें इस तरीके से। ठीक है, जितने मर्ज़ी आप जिस तरीके से मर्ज़ी कर लें, आराम से, टेंशन नहीं। मैं इंशाल्लाह ताला इसी तरह करती हूँ, फिर आपसे मिलते हैं। ये देखें ठीक हो गया। ये देखें इसके ऊपर भी इसी तरीके से ऐसे बिल्कुल ठीक हो गया। ये देखें माशाल्लाह से इस तरीके से जितने आ सकते हैं मैं उतने ही करूँगी। ये देखें अभी एक और लग जाएगी, फिर इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं। अच्छा जी, ये तहें मैंने लगा दिया और 4 मेरे पास बच गए हैं, इनको मैं फ्राई करके भी आपको दिखाऊंगी। ये देखेंगे जनाब इस तरीके से आपने इसको अच्छी तरह बंद कर लेना है। ठीक हो गया। अच्छी तरह बंद करके आपने इसके ऊपर ढक्कन लगा देना है, एयर टाइट। ज़िप लोग होते हैं, मतलब ज़िप एक पैक होता है जिसके आगे ज़िप लगी होती है, प्लास्टिक का वो पैक होता है। अगर आप उसमें भी डाल के रख दें तब भी उसमें हवा वगैरह का कोई गुजर नहीं होता। ठीक है, आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह से अच्छी तरह से बंद कर दिया। आराम से 4-5 निकालें जितनी आपको ज़रूरत है और फ्राई कर लें। बस सिर्फ 3 से 4 मिनट, बड़ी हद 5 मिनट आप बाहर रखेंगे, उसके बाद आप इसको फ्राई कर लें। ठीक है, मैं इंशाल्लाह ताला रखती हूँ इसको फ्रीज़र में, फिर आपसे मिलते हैं। अच्छा जी, कर दिया ऑयल डाल के। अच्छा व्यूअर्स, आपको कुकर की आवाज़ भी आ रही है। यही मेरा किचन है और यही मेरा स्टूडियो। इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक ये मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए तो इंशाल्लाह ज़रूर फिर नया बन जाएगा। ठीक है, आपको पता है जो सा ये खाना पकाने का चैनल होता है, किचन का चैनल होता है, ये काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। ठीक हो गया। तो दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक सबका कर दे, मेरा भी कर दे। ठीक हो गया। तकरीबन 2 साल हो चुके हैं लेकिन अभी तक हुआ नहीं। वही जब अल्लाह का हुक्म होगा तो इंशाल्लाह ज़रूर हो जाएगा। ठीक है, मैं करती हूँ इसको फ्राई इंशाल्लाह करूँगी, डीप फ्राई नहीं करूँगी। तो इंशाल्लाह ताला 2 से 3 मिनट पहले एक साइड से करेंगे, फिर दूसरी साइड से करेंगे, फिर इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं। इंशाल्लाह मैं इसकी साइड पलटूँगी, फिर आपको दिखाती हूँ। ये माशाल्लाह मैं पलट रही हूँ। ठीक है, 2 मैंने पलट ली हैं और 2 रह गए। ये देखें माशाल्लाह, इनका कलर आप चेक कर लें, माशाल्लाह कितना प्यारा कलर आया। ठीक हो गया।
मैं इंशाल्लाह ताला इसी तरह इनको फ्राई करती फिर आपके सामने डिश आउट करती हूँ। अलहमदुलिल्लाह वेजिटेबल कबाब मेरे तैयार हो गए, साथ है सैलड, साथ है रायता। उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह ताला आपको पसंद आएंगे। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, अपना ढेर सा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। इसी के साथ करती हूँ एंड। देसी फैमिली देसी किचन को दिया इजाज़त। ये मान ले अल्लाह ने कहा।